हेलो, गुड मॉर्निंग बच्चों। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर। हमारे स्कूल का नाम है लक्ष्मी विद्या मंदिर पब्लिक प्राइमरी स्कूल अलीपुर दिल्ली 36 517 नियर पक्की चौपाल वाली गली। आज हम बच्चों को पहले यहाँ पर जैसे डिक्टेशन देते हैं बच्चों को, वैसे बोर्ड पर लिखकर पूछेंगे। जो बच्चा सही बताएगा उस बच्चे को इनाम मिलेगा। ओके, तो सबसे पहले रोशनी स्टैंड अप। आप मुझे पढ़कर बताएंगी मैं क्या लिख रहा हूँ। ये मैंने क्या लिखा? बैट। शाबाश, वेरी गुड। क्लैपिंग करो साथ में। क्लैपिंग दो ऐसे 1 2 1 2 3 1 2 3 4 5 नाउ स्टैंड अप सभी। स्टैंड अप। मैंने ये क्या लिखा? आप पढ़ के बताओ। मैंने क्या ये सभी बोलो। कैट। कैट में क्या होता है? बिल्ली। अमन स्टैंड अप। मैं भी लिख रहा हूँ, ये आपने पढ़ के बताना है। दूसरा तो कोई बोलेगा। इससे पूछा जाए हैट की तो होता है। क्या होता है? तो है ना? आवाज भी बिल्कुल आपका नहीं बता देना है। आपसे जो पूछा जाए केवल आपको भी बताना है। आप रोशनी बताओ ये क्या लिखा हुआ है? ये मैट। मैट मतलब चटाई। क्या होता है? चटाई। सभी बताओ ये मैंने क्या लिख दिया? ऐसे ना। अमन स्टैंड अप। ये मैंने क्या लिखा? वेरी गुड, शाबाश। अंशी स्टैंड अप। ये मैंने क्या लिखा अंशी? 1, शाबाश। क्लैप करो जोर से। छवि स्टैंड अप। बताओ ये मैंने क्या लिखा? वेरी गुड, सिट डाउन। अमन स्टैंड अप। बताओ ये मैंने क्या लिखा? छोटे से वेरी गुड, शाबाश। रोशनी स्टैंड अप। ये बताओ ये मैंने क्या लिखा? बड़े से वेरी गुड। क्लैप करो साथ में। ये जब तुम्हें बोर्ड पर कोई लिख के देता है तो आपको उसकी पहचान होनी चाहिए, ताकि आप हिंदी आराम से पढ़ सको, हिंदी आराम से पढ़ सको, काउंटिंग आराम से पढ़ सको। इसमें काउंटिंग भी है और इंग्लिश भी है और हिंदी भी है। ये सब मिक्स हैं, तीनों सब्जेक्ट आपके मिक्स हैं। अमन बताओ बेटे ये क्या लिखा मैंने? बोलो। 5। क्या लिखा? 5। सभी बोलो ये मैंने क्या लिखा? 6। रोशनी बताओ ये मैंने क्या लिखा? 10। 1 0 10। शाबाश, क्लैप करो। रोशनी बताओ ये मैंने क्या लिखा? कैसे? वेरी गुड। छवि बताएगी। छवि अब मैं बोल रहा हूँ, ध्यान से रहा हूँ। छवि बताओ ये मैंने क्या लिखा? 3। वेरी गुड, क्लैप करो। अंशी की बारी, अंशी बताएगी। अंशी बताओ ये मैंने क्या लिखा? 4। क्या लिखा मैंने? 4। शाबाश।
अभी मैं और दिखाया जाता है। ठीक है। ये बताएंगे रोशनी। ये मैंने क्या लिखा रोशनी? लड्डू। लड्डू। शाबाश। रोशनी ये करके मैंने क्या लिखा? ये धन्यवाद। कैसे? वाह। कैसे लोगे सब लोगे? ये रोशनी मैंने क्या लिखा? जैसे जहाज। अगर मैं यहाँ पर ले लिख दूंगा तो दोनों को कैसे पढ़ेंगे? पढ़ के बताओ। ये दोनों पढ़ो। पढ़ो। जल जल क्या पढ़ेंगे? जल जल। आपको ये दो अक्षरों का जोड़ जैसे मैं पढ़ता हूँ वैसे ही इसको याद रखना है। याद रखना है। देखो जैसे पहला जो पढ़ा है ऐसे ये पढ़ के दिखाओ। ये मैंने क्या लिख दिया? कल। वेरी गुड। करेक्ट दोस्तों से शाबाश। वेरी नाइस। नाउ नेक्स्ट अभी आप बताएंगे इसमें ये जोड़ बताओ। ये दो अक्षर हैं। बै पूरा किसको जोड़ करो? बल। इन दोनों को जोड़ के पढ़ा। ये दो अक्षर है ना नीचे। अंशी सिट डाउन फर्स्ट। नीचे बैठो। जैसे मैं तुम्हें यहाँ लिख के देता हूँ आपने ये दोनों जोड़ के बताने हैं। बल। ये दो अक्षर हैं। कितने अक्षर हैं? दो अक्षर हैं। ठीक है। अभी आप बताएंगे ये मैंने क्या लिख दिया? इसे क्या बोलते हैं? शाबाश। वेरी गुड बच्चों के। अभी आप बताएंगे ये मैंने क्या लिखा? टमाटर। वेरी गुड। अब सब बच्चों को ये पहचान हो गई। अब छोटी वैरायटी है स्मॉल लेटर। जैसे अंतिम बताइए अभी ये क्या है? ये स्मॉल है। स्मॉल लेटर ए क्या है? ये मैं क्या लिखा? ये ऐसे लिखा है ऊपर का ऑप्शन है बी। वेरी गुड। क्या ये बी? हेलो 3 ये तो मैंने क्या क्या किया? ये लोग बताओ ये मैं क्या कर नीचे क्या करना है? तो सभी बच्चे जैसे आज बताया है वैसे सभी बताएंगे। घर के चित्र याद करेंगे और अच्छे से लर्न करेंगे। ताकि कोई आपको देखना हो और आपको इनाम मिले। आपको इनाम मिलता है जो सही करता है और हमें जो बोर्ड पर हमको लिखते हैं उसे सही करकर बताता है। ये इनाम पाने के लिए आपको मेहनत करनी होगी। क्या करना होगा? मेहनत करनी होगी। अच्छे से याद करना होगा। आप दोबारा से sit down, please take your seat। दोबारा से दोबारा बोलो लक्ष्मी लक्ष्मी विद्या मंदिर पब्लिक प्राइमरी स्कूल अलीपुर दिल्ली 36 517 नियर चौपाल वाली गली। ये हमारे स्कूल का एड्रेस है और आप घर से